नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रेम और मैं लेकर आया हूँ आपके लिए एक और नया वीडियो जो कि हम बात करेंगे आज एक हेयर ड्रायर के बारे में। रिसेंटली मेरे पास काफ़ी लोगों के मैसेजेस आए और मेल्स आए कि आप एक हेयर ड्रायर का एक अनबॉक्सिंग करिए। तो मुझे जो एक हेयर ड्रायर जो बेस्ट लगा है वो मैंने अमेज़ोन से इसको परचेज़ किया है और फिर इसके लिए मैं आपके लिए एक जो है एक रिव्यू वीडियो मैंने ये तैयार किया है। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको थैंक यू सो मच कहना चाहूँगा क्योंकि हमारे पास में आपने काफ़ी अच्छा प्यार दिखाया और हमने काफ़ी अच्छे से सब्सक्राइबर जो है इंक्रीज़ कर रहे हैं, तो उसके लिए थैंक यू सो मच। और उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे और मेरा ये वीडियो एंजॉय करेंगे। तो मैं आपको बताता हूँ, ये मैंने एक पैनासोनिक का एक हेयर ड्रायर जो है ऑनलाइन इसको मैंने ऑर्डर किया है, आप इसको देख सकते हैं। तो आज हम इसी की अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। तो दोस्तों मेरे साथ बने रहिए और वीडियो को एंड तक देखिए, तो मैं आपको बताऊंगा कि इसमें क्या बेस्ट है और क्या इसके जो है नेगेटिव पॉइंट्स हैं। तो दोस्तों इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं फटाफट। तो दोस्तों हम इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। मैंने इसका अमेज़ोन का जो कवर है वो मैंने ओपन कर दिया है। तो मेन यूनिट का जो मेरे पास कंटेंट है, जो बॉक्स है, वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले अगर आप देखेंगे यहाँ पर, तो आपको यहाँ पर एक पैनासोनिक का ब्रांडिंग मिलेगा। नीचे आपको हेयर ड्रायर मेंशन मिलता है और नीचे आपको यहाँ पर एक मॉडल नंबर मिलता है EHND21-P, ये इसका मॉडल नंबर है दोस्तों। और अगर आप इसको यहाँ देखेंगे तो यहाँ पर आपको दिखता है क्विक ड्राई और ये सब जो है मेंशन किया हुआ है। नीचे अगर आप बॉक्स के नीचे देखेंगे तो 1200 वोल्ट का इसका जो है पावर कंजप्शन इसमें मेंशन किया हुआ है। और अगर हम बॉक्स के राइट साइड में देखते हैं तो राइट साइड में सिर्फ कुछ नहीं है, एक पैनासोनिक का एक ब्रांडिंग दी हुई है और नीचे सेम हेयर ड्रायर मेंशन किया हुआ और मॉडल नंबर मेंशन किया हुआ। अगर हम बॉक्स के लेफ्ट साइड में देखते हैं तो सेम यहाँ पर वही मेंशन किया हुआ है पैनासोनिक, और इसको मैं बता देता हूँ आपको। एक यहाँ पे मेंशन किया हुआ है, कुछ डिटेल्स नॉर्मल सी हैं जो कि वैसी ही हैं। और बॉक्स के अगर पीछे साइड देखते हैं तो बॉक्स के पीछे साइड में भी सेम पैनासोनिक का हेयर ड्रायर जो है मेंशन किया हुआ है और 1200 वोल्ट का इसका कंजप्शन दिखाया हुआ है, पावर कंजप्शन। और कुछ सेफ्टी फीचर्स है, तो इसको हम अनबॉक्स कर लेते हैं फटाफट। इसको ओपन करता हूँ मैं। दोस्तों ये मेरा मेन यूनिट मेरे पास आ गया है। अभी मैं इसको साइड रखता हूँ और देख लेते हैं बॉक्स में और क्या क्या है। तो बॉक्स में सिर्फ बिल है, तो मैं इस बॉक्स को जो है साइड करता हूँ अभी हल। और इस पे एक यूज़र मैनुअल हमें मिलता है जो कि इंग्लिश लैंग्वेज में है और कुछ एक अलग सा एक हिंदी लैंग्वेज में भी इसमें मिलता है हमें। और दोस्तों ये हमारा एक मेन यूनिट है और ये एक पॉलीथीन के अंदर, इसमें नॉर्मल पॉलीथीन के अंदर ये पैक आता है। तो इसको मैं ओपन कर लेता हूँ और इसको ओपन करते हैं। एक अच्छा दोस्तों, ये एक टिल्ड हो जाता है ये, और अगर आप इसको चाहें तो ऐसा टिल्ड करके कॉम्पैक्ट करके आप अपने इजीली जो है कैरी कर सकते हैं। तो ये इस टाइप से ओपन होता है, 2 बार में ये ओपन हो रहा है दोस्तों और इजीली ये ओपन हो रहा है। और अगर आप यहाँ पर देखें तो इसकी जो विंड सेटिंग जो है 0, 1, 2 एंड 3 तरह की इसमें विंड सेटिंग दी हुई है और ये इजीली जो है 4 मोड्स में आपका जो है एयर थ्रू करेगा। और बात करते हैं हम इसके यहाँ पर मेंशन की, तो यहाँ पर पैनासोनिक मेंशन किया हुआ सेम दोस्तों। यहाँ पर जो है एक मॉडल नंबर मेंशन किया हुआ है और यहाँ पर 1200 आपका जो है वोल्ट का कंजप्शन यहाँ पर दिखाया हुआ है। और ऊपर देखते हैं तो एक डायमंड रिच एक लुक में एक यहाँ पर पिंक कलर से आपको यहाँ पर जो है शेड्स मिलते हैं और ये प्लास्टिक का है और सामने जो है एक ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक इसमें आपको मिलता है। आप इसको देख सकते हैं, इसको आप चाहे तो निकाल भी सकते हैं और ये ऐसे टिल्ट करके ये जो है निकल जाएगा। अभी मैं उसको वापस ऐसे ही कर देता हूँ। और दोस्तों आप पीछे साइड में अगर देखते हैं तो पीछे साइड में सेम इसका जो है मॉडल नंबर यहाँ पर मेंशन किया हुआ है और पैनासोनिक ऑब्वियसली यहाँ ब्रांडिंग दी हुई है। 220 वोल्ट का कंजप्शन यहाँ पर बताया हुआ है और जो भी है मेड इन, और ये है जो मेड इन थाईलैंड है। और पीछे साइड में अगर बता दूं तो पीछे साइड में इसके विंड के लिए एग्जॉस्ट के लिए यहाँ पर जो है जाली एक दी हुई है। और बात करते हैं इसके वायर क्वालिटी की, तो वायर क्वालिटी इसकी काफ़ी अच्छी है और इसका प्लग जो है काफ़ी अच्छा है और इसलिए आप इसको जो है मतलब लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप इसको अगर देखें तो इसका वायर जो है लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी अच्छा है और ये शॉक रेजिस्टेंस भी, मतलब आपका जो है इजीली ये वायर जो है जलेगा नहीं। तो मैं आपको नॉर्मली अभी इसको मैं आपको ऑन करके बता देता हूँ कि कैसा है
ठीक है, तो फटाफट इसको ऑन भी कर लेते हैं हम इलेक्ट्रिसिटी से। तो दोस्तों मैंने इसको इलेक्ट्रिसिटी से कनेक्ट कर दिया है और मैं इसको आपको ऑन करके बता देता हूँ। 1 मोड में ये जो है साफ का थ्रू करेगा और 1 मोड पर जो है ये ठंडी हवा आपको देगा। अगर आप इसको सेकंड मोड पे करते हैं तो मीडियम गर्म हवा ये आपको देगा, और अगर आप इसको पीक मोड में या इट मीन्स थर्ड मोड पे लेके जाते हैं तो ये आपका फुल गर्म हवा देगा और जो हवा का थ्रू है वो भी काफ़ी ज़्यादा रहेगा। तो ये मैं आपको फिक्स दिखा देता हूँ। ये जो है गर्म हवा आपका ये दे रहा है इस मोड पर छाटते हैं। तो सेकंड मोड पे जो है नॉर्मल हवा देगा और फर्स्ट मोड पर ये ठंडी हवा देगा और 0 पर ये ऑफ होता है। दोस्तों इसका एक अच्छी चीज़ ये है कि ये आपको कम प्राइस में जो है अवेलेबल हो जाएगा और काफ़ी अच्छी क्वालिटी देगा। और इसका पावर कंजप्शन बस थोड़ा सा दोस्तों ज़्यादा है, ये 1200 वॉट का है। इट मीन्स अगर आप इसको 1 घंटे अगर यूज़ करेंगे तो आपका जो बिजली यूनिट है वो 1 यूनिट के ऊपर ही कंज्यूम करेगा। और बात करते हैं इसकी वारंटी की, तो इसमें पैनासोनिक की तरफ से 24 मंथ का इसमें आपको वारंटी मिलता है। और आप इसकी वारंटी को क्लेम करने के लिए पैनासोनिक के कस्टमर केयर नंबर पर, टोल फ्री नंबर पर भी आप कॉल करके इसको वारंटीज का कवर कर सकते हैं। तो मैं आपको अगर चाहें तो मैं आपको इसके कस्टमर केयर का नंबर एक बार मैं और रिपीट कर देता हूँ, 1800-103-1333। ये दोस्तों इसके कस्टमर केयर का नंबर है। और उम्मीद करता हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपका कुछ सुझाव है तो नीचे कमेंट करें, और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलें।